हाय गाइस, वेलकम टू द न्यू वीडियो। आज हम करेंगे फोर्ड एस्पायर का रिव्यू। हमारे सामने है डीजल टाइटेनियम प्लस वेरिएंट। इसमें पेट्रोल और डीजल दोनों अवेलेबल है। परफॉर्मेंस की बात करें तो पेट्रोल में 3 सिलेंडर 1.2 लीटर का इंजन है जो प्रोड्यूस करता है 96 PS ऑफ पावर और टॉर्क 190 न्यूटन मीटर्स। और डीजल में 4 सिलेंडर 1.5 लीटर्स का इंजन है जो प्रोड्यूस करता है 100 PS ऑफ पावर और टॉर्क 250 न्यूटन मीटर्स। इसकी ऑन रोड प्राइस स्टार्ट होती है 7.04 लाख से 9.76 लाख तक। ये पर्टिकुलर मॉडल की प्राइस है 9.76 लाख। तो ये है हैलोजन हेडलाइट्स। इसमें ऑटोमेटिक लाइट्स का भी ऑप्शन है, फॉग लाइट्स, सिग्नेचर फोर्ड ग्रिल क्रोम एक्सेंट के साथ, और ये है 18 इंचेस के एलॉय व्हील्स। एम्बिएंट और ट्रेंड वेरिएंट में 14 इंचेस के स्टील व्हील्स आते हैं। फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम ब्रेक्स है। साइड व्यू मिरर पे 10 इंडिकेटर, साइड प्रोफाइल कार की, रियर टेल लाइट, पार्किंग सेंसर्स, रियर व्यू कैमरा, फेक एयर वेंट कटआउट है, क्रोम प्लेट। पेट्रोल वेरिएंट में 42 लीटर्स की फ्यूल टैंक आती है और माइलेज 18.5 किलोमीटर्स पर लीटर देती है। डीजल में 40 लीटर्स की फ्यूल टैंक आती है और माइलेज 24 किलोमीटर पर लीटर देती है। चलिए अब इंटीरियर देखते हैं। डुअल टोन इंटीरियर है। साइड व्यू मिरर कंट्रोल नॉब, विंडो कंट्रोल्स, डोर साइड स्टोरेज, सीट पूरी पीछे ले लेते हैं। हेडलाइट कंट्रोल, उसी साथ में ट्रंक रिलीज बटन है। थ्री स्पोक स्टीयरिंग व्हील मल्टीमीडिया कंट्रोल के साथ, बेसिक इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, ड्राइवर साइड सनवाइजर पे वैनिटी मिरर मिलता है। यह है 7 इंचेस का इंफोटेनमेंट सिस्टम, एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले के साथ। रेडियो कंट्रोल्स, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल, और नीचे यहाँ एक ऑक्स, एक USB इनपुट है और एक 12 वोल्ट पावर आउटलेट। यहाँ स्टोरेज स्पेस है। यह है 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन, हैंड ब्रेक। नीचे यहाँ 2 कप होल्डर्स और कभी स्पेस, और एयर पैसेंजर के लिए भी यहाँ पे एक कप होल्डर है। सेंट्रल कैबिन लाइट्स, पैसेंजर साइड सनवाइजर पे वैनिटी मिरर। चलिए पैसेंजर साइड देखते हैं। विंडो कंट्रोल्स, फैब्रिक टच है। डोर साइड स्टोरेज वाटर बॉटल स्पेसेस के साथ। एस्पायर में टोटल 6 एयर बैग्स मिलते हैं। डिसेंट साइज है ग्लोव बॉक्स की। चलिए रियर सीट्स देखते हैं अब। ओके, स्कूप्ड आउट सीट्स है, सीट पॉकेट्स, लेग रूम ओके है और हेड रूम भी ठीक ही है। रियर एडजस्टेबल हेडरेस्ट है। सेंटर आर्म रेस्ट। चलिए अब ट्रंक देखते हैं।
तो ये है 359 लीटर्स की बूट स्पेस। ट्रंक लाइट। ऑलराइट गाइस, डेली अपडेट्स के लिए इंस्टाग्राम पे फॉलो करिए और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब करें। चीयर्स।